बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पीपीएससी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जो रिज़ल्ट हैं वो अनाउंस हो चुके हैं असिस्टेंट पीएससी का। आज हम बात करेंगे स्पेशली जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस के लिए, ओनली सिर्फ जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस। इसका रिज़ल्ट जो है वो इस वीक को आएगा, आ जाएगा, या आपका जो कल या नेक्स्ट वीक है उसमें आएगा, ठीक है। इसके हवाले से बात करेंगे। इसमें जो उर्दू टाइपिंग टेस्ट है, आपने उस पर किस तरह फोकस करना है, कहाँ से तैयारी करेंगे। मैंने जो लेसन बनाया है स्पेशली पंजाब पुलिस के लिए, मैंने अभी कोर्स अपना बनाया है यूट्यूब पे, और उस पे आपका जो प्लेलिस्ट है उर्दू टाइपिंग टेस्ट, वो मैंने आपकी जो है इस यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएँ तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वहाँ से हमने आज लेसन 5 अपलोड हो जाएगा 6:30 बजे, और हर रोज़ हम लेसन अपलोड करते हैं। तो उसका जो कोर्स है वो कंप्लीट होने जा रहा है बहुत जल्द। और उसके आप जो लेसन है वो तमाम दो जिनके मार्क्स मैं बताता हूँ, जिनके मार्क्स 45 बन रहे हैं, 45 मार्क्स बन रहे हैं, उन्होंने कैलकुलेट किए हैं। पेपर जब शो हो चुका था, हमने भी शेयर किया था पेपर। तो जिनके मार्क्स 45 बन रहे हैं वो तमाम दोस्त, या 45 से भी कम बन रहे हैं, 44 43 भी बन रहे हैं, तो वो अपनी जो टाइपिंग टेस्ट है उर्दू की वो लाजमी प्रैक्टिस स्टार्ट कर दे, क्योंकि बहुत कम टाइम होगा आपके पास। आपका 15 से 20 दिन के अंदर, 25 दिन के अंदर आपका जो टाइपिंग टेस्ट वो अरेंज कर दिया जाएगा। तो आपने इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है पीपीएससी की वेबसाइट पे, ठीक है। तो आपने उसकी जो प्रैक्टिस है उर्दू की टाइपिंग की प्रैक्टिस, वो आपने इन पेज पे करनी है। और आपने जो है सबसे पहले मैंने तमाम चीज़ें लेसन में बताई हैं, तो आप वो लेसन प्ले उस प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। तो वहाँ से आप लिंक से वो प्लेलिस्ट जो है लेसन 5 तक आप जो हमने अपलोड किए हैं वो आप चेक कर सकते हैं, जो हमने लेसन अपलोड किया, और नेक्स्ट भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसका जो मेरिट है, कट ऑफ मेरिट मैंने आपको बताया 44 45 जिससे बन रहे हैं मार्क्स, वो लाजमी प्रैक्टिस करें उर्दू टाइपिंग की। वुमेन कोटा का जो मेरिट है वो इससे भी कम हो सकता है, और माइनॉरिटीज़ की भी सीट हैं और दूसरी भी सीट्स हैं, 228 टोटल सीट्स हैं, और ये ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। और ये पहले दिन से रेगुलर जॉब है पंजाब पुलिस की, पहले दिन से रेगुलर जॉब है, ठीक है। दूसरी जॉब्स होती हैं अभी जो आ रही हैं सारी कॉन्ट्रैक्ट पे आ रही हैं, और कॉन्ट्रैक्ट बाद में एक्सटेंड होता है नहीं होता उसका पता नहीं होता। लेकिन ये जो पंजाब पुलिस का जूनियर क्लर्क का ये पेपर है, ये आपकी रेगुलर जॉब है। आपकी अगर जॉब इंटरव्यू के बाद आपकी जो रिकमेंडेशन होगी, आप सेलेक्ट हो गए, ज्वाइनिंग होगी, पहले दिन आप ज्वाइनिंग करेंगे, आपका जो है रेगुलर जॉब हो जाएगी, ठीक है। तो आपने इस पे फ़ोकस करना है तमाम दोस्तों ने, जिनके पास बीएससी डिग्री है, फिर आगे आपकी जो है आप ग्रोथ भी होगी आपकी, जो आगे नेक्स्ट है आपकी प्रमोशन भी हो सकती है, जिनकी डिग्रियाँ बीएससी है, बीएस है, एमएससी है, एमफिल है, जो ज़्यादा डिग्री है, ठीक है। तो आप तमाम दोस्तों ने उर्दू टाइपिंग पे फ़ोकस करना है। आपकी उर्दू टाइपिंग टेस्ट पास होगा तो आपका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर आपका उर्दू टाइपिंग टेस्ट फेल होगा तो आपका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट फिर नहीं होगा, ठीक है। तो आपने उर्दू टाइपिंग टेस्ट पास करना है, फिर आपने इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट पास करना है। इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं है, 25 वर्ड्स पर मिनट है उर्दू की अप्रोक्सीमेटली। तो आपने इस पे फ़ोकस करना है, ठीक है। आपकी जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो जो है लाहौर में इनका जो सेक्रेटरी ऑफिस है एलडीए में प्लाजा, वहाँ पे आपका होगा, मेन हेड ऑफिस पीपीएससी का। और इसमें जो टाइपिंग का अमूमन जो आमतौर पर 5 मिनट की टाइपिंग होती है आपकी, 5 मिनट आपने टाइप करना होता है। 5 मिनट में आपके जो है करेक्ट वर्ड जो है, आपको अगर 25 का हिसाब लगाएं तो 125 वर्ड्स, 5 मिनट्स में आपने 125 वर्ड अगर करेक्ट लिख लिए तो आपका उर्दू टाइपिंग टेस्ट पास हो जाएगा। 5 मिनट्स में 125 वर्ड्स आपने लिखने हैं, तो इतना मुश्किल नहीं है। आप प्रैक्टिस करें तो आपके लिए 10-15 दिन आप प्रैक्टिस करें, पहले आप वो कोर्स सीख लें। कोर्स सीखने के बाद आप 10-15 दिन प्रैक्टिस करें, अखबार लिखें, उर्दू अखबार जो मिलते हैं आप वो लिखें। मोबाइल से आप जो है उर्दू अखबार डाउनलोड कर रहे हैं वो आप चेक करके लिखें। और एक टाइपिंग के हवाले से कि हमेशा कीबोर्ड की तरफ आपने कभी भी नहीं देखना। जो लोग कीबोर्ड की तरफ देखते हैं उनकी स्पीड कभी नहीं बढ़ती। और सबसे पहले आपने फ़ोकस करना है एक्यूरेसी पे। आपने स्पीड पे हरगिज़ फ़ोकस नहीं करना। जो लोग पहले स्पीड पे फ़ोकस करते हैं उनकी कभी भी स्पीड नहीं बढ़ती। वो कहते हैं एक जगह स्पीड रुक जाती है 10-15 पे। वो इसलिए रुकती है क्योंकि वो स्पीड पे को फ़ोकस करते हैं, और एक्यूरेसी कुछ और उनके लफ़्ज़ सारे गलत होते हैं। उनकी जो ग्रॉस स्पीड होती है वो तो बढ़ जाती है, ग्रॉस स्पीड वो 50 तक पहुँच जाती है। लेकिन उनकी जो नेट स्पीड है, नेट स्पीड जो वहाँ पे आपकी चेक की जाएगी वो नेट स्पीड चेक की जाएगी। नेट स्पीड जिसकी आएगी 25, जिसके करेक्ट वर्ड लिखे होंगे वो ही कैलकुलेट होगी। तो आप तमाम दोस्त सबसे पहले आपने, चाहे आपकी स्पीड 3 आए, 4 आए, 5, 7 आए, तो आपने एक्यूरेसी को फ़ोकस करना है। एक्यूरेसी आपकी जब करेक्ट हो जाएगी, उसके बाद खुद ब खुद आपकी जैसे प्रैक्टिस के साथ है वो स्पीड अच्छी हो जाएगी और स्पीड बढ़ेगी। स्पीड एक जगह रुकेगी नहीं। कुछ लोग कहते हैं इंग्लिश की टाइपिंग टेस्ट की स्पीड हमारी रुक गई है, उर्दू की हमारी रुक गई है। वो इसीलिए रुक जाती है, 40 पे रुक गई है, 35 पे रुक गई है इंग्लिश टाइपिंग की, उर्दू की, क्योंकि वो एक्यूरेसी पे फ़ोकस नहीं करते। आपने एक्यूरेसी पे फ़ोकस करना है। जो लोग भी एक्यूरेसी पे फ़ोकस करते हैं उनकी स्पीड आगे बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, 40, 45, 50, 55, 60 तक चली जाती है स्पीड। जब भी आप प्रैक्टिस, जितनी ज़्यादा जो प्रैक्टिस करेगा उतनी ज़्यादा उसकी स्पीड बढ़ेगी, जी। तो मैंने आपको बताया 45 मार्जिन के बने वो प्रैक्टिस करें। इसका जो रिज़ल्ट है वो इंशाल्लाह
इस वीक आज भी आने के चांसेस हैं, लेकिन नेक्स्ट वीक जो है वो मोस्ट लाइकली आपको आ जाएगा, क्योंकि इसका पेपर जो हुआ था वो 14 दिसंबर को हुआ था और आज आपकी 23 जनवरी है और इसको अभी 1 महीने से लेकर 15 दिन होने वाला है, ठीक है, 1.5 महीना होने वाला है। तो आपका रिज़ल्ट आना चाहिए और आपका रिज़ल्ट इंशाल्लाह एक्सपेक्टेड, क्योंकि इसका असिस्टेंट का रिज़ल्ट आ गया, पैसी का भी आ गया, एसडीओ सब डिवीज़न का भी आ गया रिज़ल्ट, पीएमएस जीके की स्लिप्स भी आ गई हैं। तो अभी हर रोज़ की बुनियाद पर कोई ना कोई नई अपडेट आ रही है। तो अब इनका जो रिज़ल्ट रहता है जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस का, ये भी जल्द आ जाएगा, ठीक है। और फिर आपका जो रिज़ल्ट है जूनियर क्लर्क बोर्ड ऑफ रेवेन्यू डिपार्टमेंट का 20 दिसंबर को टेस्ट हुआ था और लेबर डिपार्टमेंट में असिस्टेंट का भी 20 दिसंबर को हुआ था, जूनियर क्लर्क का भी 20 क्लब टेस्ट हुआ था, उनका भी जो रिज़ल्ट है वो भी नेक्स्ट वीक या उससे नेक्स्ट वीक आ सकता है। तो उनकी सिर्फ इंग्लिश टाइपिंग है और प्रोफिशिएंसी टेस्ट ही है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट में आपका एमएस वर्ड पे आपको कुछ चीज़ दे देते हैं, कोई लेटर, कोई आपकी इस तरह सीवी वगैरह कोई भी आपको फ़ाइल दे देते हैं, आप ये बनाएँ। एमएस एक्सेल पे आपको कुछ चीज़ देते हैं कि आप महीने की इनकम का ये बनाएँ, कोई आप रिज़ल्ट कार्ड शीट बनाएँ, इस तरह वो आपको दे देते हैं, ठीक है। और एमएस पावर पॉइंट पे आपको कोई कहते हैं कि ये प्रेजेंटेशन बना दें, ये और फिर आप वो जो चीज़ें हैं वो सेव कर देते हो और वो आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। ये प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है आपका एमएस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट पे कोई ना कोई चीज़ आपकी जो है वो बनाने को आप कहते हैं और वो सेव आप कर देते हो, तो आपका ये प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। जब इंग्लिश टेस्ट पास होता है, टाइपिंग टेस्ट, उसके बाद आपका प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये दोनों एक दिन होते हैं। इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका एक ही दिन होता है, लेकिन उर्दू टाइपिंग टेस्ट और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट ये डिफरेंट डेट्स को होंगे। जो लोग उर्दू को पास करेंगे वो इंग्लिश के लिए क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तो ये आपका रिज़ल्ट पंजाब पुलिस का इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप तमाम दोस्तों ने अपनी जो है प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये पास्ट एक्सपीरियंस से हम आपको बताते हैं और आपका जो रिज़ल्ट है वो आपका इस वेबसाइट पे शो होगा, ठीक है। तो आपने जो रिज़ल्ट है वो इस पे चेक कर लेना। आपका जो अभी ये देखें रिटर्न रिज़ल्ट मुख्तलिफ पोस्ट 22 को अनाउंस हुई है कल, ठीक है। तो आपने जब आपका रिज़ल्ट आएगा तो यहाँ पे आपने क्लिक करना होगा, जो भी आपका जिस डेज को रिज़ल्ट आएगा, और आपने अपनी जो पोस्ट है वो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप आएँगे। तो यहाँ पे आपने अपनी जो है जो भी आपका होगा ऊपर आपका देखा होगा क्लर्क नंबर वगैरह जो भी आपका होगा, आपने वहाँ पे क्लिक करना है और आपका जो है वो रिज़ल्ट चेक हो जाएगा, ठीक है। आपकी जो है डीएमसी अब ये हमारी डाउनलोड होगी, ठीक है। सॉरी, ये हमारा रिज़ल्ट आपका अगर रिज़ल्ट डाउनलोड हो जाता है तो आपको जो लोग क्वालिफ़ाई करेंगे उनको उनके मार्क्स नहीं पता चलेंगे, ठीक है। जो लोग क्वालिफ़ाई करेंगे उनका लिस्ट में नाम आ जाएगा और जो लोग क्वालिफ़ाई नहीं करेंगे उनका डीएमसी आएगा। उनका डीएमसी 3-4 दिनों में अपलोड कर दिया जाता है वेबसाइट पे, तो वो अपनी डीएमसी यहाँ से चेक करेंगे, ठीक है। तो आप जूनियर क्लर्क का जो रिज़ल्ट है वो आपका है। आपने अपनी फ़ोकस करना है टाइपिंग पे और अपना है उर्दू और इंग्लिश टाइपिंग फ़ोकस करना है। रिज़ल्ट नेक्स्ट वीक आए या उससे नेक्स्ट वीक आए, लेकिन आपकी टाइपिंग प्रैक्टिस अच्छी होगी तो आपका टेस्ट पास होगा टाइपिंग वगैरह, ठीक है। तो नेक्स्ट इंशाल्लाह कोई भी अपडेट आपके साथ जब आएगी तो आपके साथ हम इस चैनल पर शेयर कर देंगे। शुक्रिया।